الحمد لله الحمد لله على نعمائه الشاملة وآلائه الكاملة أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله مولانا العلي العظيم بلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو حضور سیدنا غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں مریدی لا تخف فرمایا اے میرے مرید دنیا کے کسی بھی کونے میں رہنے والے عبد القادر کا نام لینے والے تو نے خوف نہیں کرنا کیوں خوف نہیں کرنا فرمایا جب تیرے اوپر مصیبت آئے گی عبد القادر تیری مدد کو پہنچ جائے گا مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا اور محمد کا رسولوں میں ہے جیسے مرتبہ اعلیٰ حضرت جمیل قادری رحمت اللہ تعالی علیہ نے یہ منقبت لکھی تو حدیث مبارکہ کی روشنی کے اندر میرے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
कि जिस तरह रब्बे कायनात ने मुझे सारे नबियों पर फजीलत मकाम व मर्तबा अता फरमाया है, इसी तरह रब्बे कायनात ने मेरी उम्मत के वलियों को सारी उम्मतों के वलियों पर फजीलत मकाम व मर्तबा अता फरमा दिया है। उसी का नक्शा पेश करते हुए जमील कादरी फरमाते हैं, मुहम्मद का रसूलों में है जैसे मर्तबा आला, मुहम्मद का रसूलों में है जैसे मर्तबा आला, है अफजल औलिया में यूं, है अफजल औलिया में यूं, ही रुतबा गौसे आजम का है अफजल औलिया में यूं, ही रुतबा गौसे आजम का, और निदा देगा मुनादी हश्र में ये कादरियों को। गौसे आज़म शेख अब्दुल क़ादर जिलानी बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मानने वालों को बरोज़े महशर किस तरह निदा दी जाएगी, कि निदा देगा मुनादी हश्र में यूं कादरियों को, कहाँ हैं कादरी कर लें नजारा गौसे आजम का, कहाँ है कादरी कर लें नजारा गौसे आजम का, और फरिश्तों रोकते क्यों हो मुझे जन्नत में जाने से, फरिश्तों रोकते क्यों हो मुझे जन्नत में जाने से, ये देखो हाथ में दामन है किसका गौसे आजम का, ये देखो हाथ में दामन है किसका गौसे आजम का, खुदा के फजल से मैं हूँ गदा गौसे आजम का, हमें दोनों जहां में है सहारा गौसे आजम का। मौलाय सल्ली व सल्लम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम या साहिबल जमाल व या सैयदल बशर मिन वजहिकल मुनीर लक़द नुविरल क़मर ला युम्किनु सनाउ कमा कान हक़ुहु बादस खुदा बुजुर्ग तुई। किस्सा मुख्तसर, बंदाए परवरदिगारम उम्मत अहमद नबी दोस्त दारे चार यारम ताबा उलादे अली मजहब हनफी अदारम मिल्लत हज़रत खलील खाक पाए गौसे आज़म ज़ेर साया हर वली बादस हम्द सना व दुरूद सलाम नबी मुकर्रम शफ़ी मुअज़्ज़म अहमद मुज्तबा जनाब मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुअज़्ज़म मुहतशम सामीन ज़िवक़ार, क़ुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद से बड़ी ही मशहूर मारूफ आया मुबारक तिलावत करने का शर्फ हासिल हुआ है। अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में दुआ है खालिक कायनात मुझे हक गोई की तौफीक अता फ़रमाए। हज़रात ज़िवक़ार, मुबारक और मुतहर महीना रबीउस सानी शरीफ का रवां दवां है, और इस माह को जिस हस्ती के साथ बिलखसूस निस्बत हासिल है वो हस्ती हुजूर पीरे पीरा मीरे मीरा शेख बगदाद सैयदुल औलिया सरदारुल औलिया हज़रत पीर सैयद
الشيخ عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے ساتھ بالخصوص اس ماہ مبارکہ کو نسبت تعلق حاصل ہے، کیونکہ اس ماہ مبارک کے اندر ان کا عرس مبارک آتا ہے. اسی مناسبت سے چند گھڑیاں ذکر اولیاء، ذکر سید الاولیاء کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. سب سے پہلے میں آپ کے سامنے حدیث مبارکہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر الانبیاء من العبادہ و ذکر الصالحین من الکفارہ. فرمایا کہ انبیاء کا ذکر کرنا یہ ایک قسم کی عبادت ہے، و ذکر الصالحین کفارہ، اور فرمایا صالحین کا ذکر کرنا یعنی اللہ کے ولیوں کا ذکر کرنا، اللہ کی بارگاہ میں مقربین کا ذکر کرنا، یہ گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. یہ حدیث پاک مطلق ہے اور بیان کر رہی ہے اللہ کے کسی بھی نبی کا ذکر ہو یا اللہ کے کسی بھی ولی کا ذکر ہو. دو ہستیوں کا ذکر اس حدیث مبارکہ کے اندر آیا، ایک ہیں نبی اور دوسرے ہیں ولی. نبیوں کے ذکر کے بارے میں فرمایا یہ گویا عبادت ہے، ایک قسم کی عبادت قرار دیا، اور ولیوں کے ذکر کو گناہوں کا کفارہ قرار دیا. چونکہ ہم نے اولیاء کا ذکر کرنا ہے، ہمارا موضوع وہ ہے، تو ہم اس حدیث کے دوسرے جز کو سامنے رکھتے ہوئے بات کرتے ہیں. فرمایا اولیاء کا ذکر کرنا، مقربین کا ذکر کرنا، یہ گناہوں کا کفارہ ہے. اب حدیث مبارکہ کی روشنی کے اندر ہمیں یہ معلوم ہو گیا کہ اللہ کے کسی بھی ولی کا ذکر ہو، اللہ کے کسی بھی ولی کا ذکر ہو، وہ ذکر ہمارے لیے ہمارے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. اب اسے حدیث مبارکہ کو سامنے رکھتے ہوئے اگر میں کہوں کہ حضرت سیدنا میاں محمد بخش عارف کھڑی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا ذکر کرنا کیا ہے، تو آپ کیا جواب دیں گے؟ ہمارے لیے گناہوں کا کفارہ ہے. جب کسی بھی ولی کا ذکر کرنا گناہوں کا کفارہ ہے، تو میاں محمد بخش عارف کھڑی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اللہ کے ولی ہیں، تو ان کا ذکر بھی گناہوں کا کفارہ ہے. بولیے، ان کا ذکر بھی گناہوں کا کفارہ ہے. تو حضرت میاں محمد بخش عارف کھڑی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا ذکر گناہوں کا کفارہ ہے. اسی طرح حضرت پیر سید مہر علی شاہ صاحب گولڈوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا ذکر بھی گناہوں کا کفارہ ہے. اور اسی طرح حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا ذکر بھی گناہوں کا کفارہ ہے. اور اسی طرح حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا ذکر بھی گناہوں کا کفارہ ہے. اور اسی طرح حضرت پیر سید الشیخ عبد القادر جیلانی بغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، حضور گیارہویں والی سرکار کا ذکر کرنا، یہ بھی گناہوں کا کفارہ ہے. جب عام سے ولی کا ذکر کرنا، ایک ادنا سے ولی کا ذکر کرنا جو صرف اللہ کی بارگاہ میں مقربیت رکھتا ہو، جب اس کا ذکر کرنا گناہوں کا کفارہ ہے، تو پھر سلطان الاولیاء کا ذکر کرنا گناہوں کا کفارہ کیوں نہیں بن سکتا؟ پھر ان سے اعلیٰ جن کے صدقے سے ان کو ولایت ملی ہے، جن کی مہر تصدیق ثبت کیے بغیر دنیا کے اندر کوئی بھی ولایت کے مرتبے پر فائز نہیں ہو سکتا، اس علی المرتضیٰ کے ذکر کا عالم کیا ہوگا؟ اس علی المرتضیٰ کے ذکر سے اللہ کتنے گناہوں کو مٹاتا ہوگا؟ اور یہ شان ہے خدمت گاروں کی، سردار کا عالم کیا ہوگا؟ جب حضور کا کلمہ پڑھنے والوں کے ذکر کی یہ عظمتیں ہیں، تو پھر حضور کا ذکر کرنے کی کتنی عظمتیں ہوں گی؟ بلند آواز سے کہیں نا سبحان اللہ. رب کائنات نے کتنی عظمتیں عطا فرما دیں، کتنی برکتیں عطا فرما دیں. اور آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا، فرمایا جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے 124,000 کم و بیش انبیاء میں سے سب سے افضل اور اعلیٰ بنایا ہے، اسی طرح رب کائنات نے میری امت کے اولیاء کو تمام انبیاء کی امتوں کے اولیاء سے زیادہ مقام و مرتبہ عطا فرما دیا. تو معلوم ہوا حضور کی نسبت، حضور کے شرف کے صدقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کے اولیاء کو سب سے بلند مرتبہ عطا فرما دیا. اور حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بروی یہ روایت، یقیناً آپ نے بارہا علماء سے سنی ہوگی، بنی اسرائیل کا وہ شخص جس نے 99 قتل کر لیے تھے، اور 99 قتل کرنے کے بعد اس کے دل کے اندر خوف خدا پیدا ہوا، کہنے لگا چلو میں اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. اب وہ توبہ کے لیے رستہ تلاش کرتے ہوئے، کسی سے دریافت کرنے کے لیے کہ توبہ کا طریقہ کیا ہے، توبہ قبول ہوگی یا نہیں،
वो चलता हुआ एक आबिद के पास पहुंचा जो इल्म नहीं रखता था मगर इबादत बड़ी करता था, इबादत और रियाजात के अंदर मशगूल रहने वाला था। उससे कहा कि मैंने 99 कत्ल कर लिए हैं, क्या अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में मैं तौबा करूँ तो अल्लाह मेरी तौबा कबूल करेगा? तो वो आबिद था, वो कहने लगा एक इंसान का कत्ल जब इतना बड़ा गुनाह है, तूने तो 99 कत्ल किए हैं, तेरे लिए माफ़ी कैसे हो सकती है, तेरी तौबा कैसे अल्लाह की बारगाह में कबूल हो सकती है? कहा नहीं नहीं, तुझे तो माफ़ी नहीं मिल सकती। वो जलाल में आ गया, गुस्से में आ गया, 99 कत्ल तो पहले ही किए हुए थे, एक उसका भी कत्ल कर दिया उसने और 100 कत्ल पूरे कर दिए। फिर दिल के अंदर खौफ खुदा पैदा हुआ, कोई ना कोई तो रास्ता होगा अल्लाह की बारगाह से माफ़ी मांगने का। फिर तलाश करता करता एक आलिम के पास पहुंचा, बनी इसराइल के आलिम के पास पहुंचा और जाकर पूछा कि बताइए कि मैंने 99 कत्ल किए हैं, उसके बाद 100वां भी इस तरह कर दिया है, अब 100 लोगों का कत्ल करने वाला कातिल हूँ, अब बताइए कि अल्लाह तबारक व ताला मेरी मगफरत करेगा? तो उस आलिम दीन जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की किताब का इल्म रखने वाला था, उसने उसे यह नहीं कहा कि अल्लाह की बारगाह से ना उम्मीद हो जा, फरमाया ला तकनतु बिरहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद मत हो, बल्कि अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह से अगर तू मगफिरत चाहता है, वब तगू इलैहिल वसीला, तो फिर अल्लाह की बारगाह में वसीला तलाश कर ले, किसी अल्लाह के मुकर्रब बंदे की बारगाह में पहुंच जा, उसके वसीले से अल्लाह की बारगाह में जब तू दुआ करेगा तो 100 कत्ल करने के बावजूद अल्लाह इतना रहीम व करीम है, अपने बंदों से इतनी मोहब्बत करता है कि उस अल्लाह के वली की सिफारिश के सदके से अल्लाह तुझे मुआफ़ी अता फरमा देगा। कहा तो अल्लाह के वली के पास चला जा और उसे रास्ता बताया कि चंद मील के फासले पर अल्लाह के वली का आस्ताना है, वहाँ पर चला जा और अल्लाह से मगफरत हासिल कर। अब ये आकायद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मेरे आकायद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को ये वाक़या सुना रहे हैं, ज़ुबान मुस्तफ़ा की है और मेरे आका बता रहे हैं ऐ मेरे सहाबा, वो अभी अल्लाह के वलियों की बस्ती की तरफ चलने के लिए इरादा लेकर वहाँ से चंद कदम ही चला था कि इज़राइल अलैहिस्सलाम हाजिर हो गए, उसकी रूह कब्ज़ कर ली, वो वहीं पर मौत से हमकनार हो गया, रूह जिस्म से निकल गई। अब जन्नत के फरिश्ते भी आ गए, जहन्नुम के फरिश्ते भी आ गए, जन्नती कहने लगे कि इसने नेकी का इरादा कर लिया था, तौबा का इरादा कर लिया था, इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारोमदार नियतों पर है, ये तौबा करने का इरादा रखता था, लिहाजा हम जन्नत के अंदर लेकर जाएंगे। जहन्नुम के फरिश्ते कहने लगे इसने 100 इंसानों का कत्ल किया है, ये कैसे जन्नत में जा सकता है? फरिश्तों के दरमियान जब तनाज़ा हुआ, यह तनाज़ा रब्बे कायनात की बारगाह में पहुँच गया, तो अल्लाह तबारक व ताला, देखिए अल्लाह तबारक व ताला ने किस तरह कर्म फरमाया। ये कोई मैं आपको किस्सा कहानी नहीं सुना रहा, वो बात आपको बता रहा हूँ जो मोहम्मद अरबी ने अपनी ज़ुबान से ख़ुद बताई है, उस वली की दास्तान, वली की शान के अंदर वो दास्तान सुना रहा हूँ, वो बात बता रहा हूँ जो मोहम्मद अरबी ने खुद अपने सहाबा के सामने बयान फरमाई है। फरमाया रब्बे कायनात ने फरिश्तों से कहा कि जाकर ज़मीन को मापो, अभी वह चंद कदम चला था, फरमाया ज़मीन को मापो, अगर ज़मीन अल्लाह के वलियों के कुर्बत में है, अल्लाह के वलियों के करीब ज़्यादा हो गया है, तो फिर इसे जन्नत के अंदर दाखिल कर दो, और अगर ये अल्लाह के वलियों से दूर था तो फिर इसे जहन्नुम वाले फरिश्ते अपने साथ जहन्नुम में लेकर चले जाएं। अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को ज़मीन मापने का हुक्म दिया और साथ जब वो फरिश्ते मापने के लिए पहुँचे, अल्लाह ने ज़मीन को हुक्म इरशाद फरमा दिया, फरमाया ऐ ज़मीन अल्लाह के वलियों के कुर्बत की तरफ सिमट जा, ऐ ज़मीन सिमट जा। अब अल्लाह तबारक व ताला उस ज़मीन को हुक्म इरशाद फरमा रहा है, ज़मीन सिमट गई, फरिश्तों ने मापा तो अल्लाह के वलियों की ज़्यादा कुर्बत में आ गया था, तो बनी इसराइल का वो शख्स जिसने 100 लोगों का कत्ल किया था, अल्लाह के वलियों की कुर्बत की वजह से अल्लाह ने उसे जन्नती अता फरमा दिया, जन्नती करार दे दिया, वह जन्नती बन गया। तो क्यों बना? अल्लाह के वलियों की कुर्बत की वजह से, अल्लाह के वलियों की कुर्बत की वजह से। अब जो अल्लाह के वलियों को नहीं मानते या मिर्ज़ा जेलमी की तकरीरें सुन सुनकर जो राह रास से भटक गए हैं, कहते हैं क्यों जाते हो इन आस्थानों पर, माज अल्लाह, बाज ने तो ऐसे जुमले भी कह दिए जाकर नालायक जैसे लोगों ने, वो कहते हैं जी जिस तरह बुत मूर्तियों को पूजते हैं ये मुसलमान माज अल्लाह अल्लाह के वलियों को, इन लेटी हुई मूर्तियों को माज अल्लाह पूजते हैं। अब इन नादानों से, इन अकल के अंधों से मैं सवाल करना चाहता हूँ कि अगर हजरत मूसा अलैहि सलाम का उम्मती 100 कत्ल करने के बाद तौबा का इरादा दिल में लिए हुए अल्लाह के वलियों के आस्ताने की तरफ चलता है, अभी उसने तौबा नहीं की,
अभी अल्लाह के वलियों की बारगाह के अंदर नहीं पहुंचा, अल्लाह तबारक व ताला उसके लिए बख्शिश और मगफरत का परवाना जारी फरमा देता है। तो जो मोहम्मद अरबी का कलमा पढ़ने वाला, मोहम्मद अरबी का सच्चा गुलाम, अगर मोहम्मद अरबी के उम्मत के किसी वली की बारगाह के अंदर जाकर तोबा करेगा तो अल्लाह उसकी तोबा को क्यों कबूल नहीं फरमाएगा। तो मालूम हो गया कि अगर अल्लाह तबारक व ताला जिस तरह हजरत मूसा अलैहि सलाम के उम्मती को औलिया की बस्ती की कुर्बत की वजह से करीब पहुंचा भी नहीं, उसके इरादे की वजह से जमीन को भी सिमटने का हुक्म देता है, करीब करके उसकी बख्शिश और मगफरत का परवाना जारी फरमा देता है, वही रब्बे कायनात उम्मत मुहम्मदिया के औलिया के सदके से, उनकी सोहबत में बैठने के सदके से अल्लाह तबारक व ताला उम्मत मुहम्मदिया के हुजूर के गुलामों की भी बख्शिश और मगफरत फरमा सकता है। इसलिए यक जमाना सोहबत बा औलिया बेहतर सद साला इबादत बेरिया, औलियाए किराम की कुर्बत के अंदर एक लम्हा बैठना हजारों साला इबादत से बेहतर अफजल है। क्यों? क्योंकि अल्लाह के वली की सोहबत के अंदर जब बैठोगे तो तुम्हें अल्लाह का कुर्ब हासिल हो जाएगा। और ये याद रखें, बंदा जिस तरह की सोहबत में बैठता है उसी तरह का वो बन जाता है। ये याद रखो, अगर आलिम की सोहबत में बैठोगे आलिम बन जाओगे, अगर जालिम की सोहबत में बैठोगे जालिम बन जाओगे, अगर जाहिल की सोहबत में बैठोगे जाहिल बन जाओगे, इल्म वाले की सोहबत में बैठोगे इल्म वाले बन जाओगे, अगर बेहया की महफिल में बैठोगे तुम भी बेहया बन जाओगे, मिर्जा जेलमी और इसके मानने वालों की महफिल में बैठोगे तुम भी उसी की फिक्र के तर्जुमान बन जाओगे, और किसी अल्लाह वाले को मानने वाले अल्लाह के वली की मोहब्बत में जीने मरने वाले के करीब बैठोगे तो अल्लाह के वलियों के भी करीब हो जाओगे, अल्लाह के भी पसंदीदा बन जाओगे। और याद रखो, अगर जहन्नमियों के पास बैठोगे जहन्नमी बन जाओगे, और जन्नतियों के पास बैठोगे जन्नती बन जाओगे। इसलिए सोहबत का बड़ा असर है। शैतान और नफ्स इंसान को बहकाने के लिए कब्र तक साथ नहीं छोड़ते, कब्र में भी शैतान बहकाने के लिए आ जाता है। जब पूछा जाता है मर रब्बू का, वो अपनी तरफ इशारा करता है, कहता है मैं तेरा रब हूं। कब्र तक शैतान साथ नहीं छोड़ता, और शैतानी वसवसों की वजह से और इन जाहिल लोगों की सोहबत में रहने की वजह से, इनको सुनने की वजह से और इनकी पैरवी करने की वजह से जो औलिया से दूर हो जाता है वो अल्लाह से भी दूर हो जाता है, और जो औलिया के करीब होता जाता है अल्लाह के वलियों की सोहबत में आता है अल्लाह तबारक व ताला का कुर्ब भी उसे हासिल हो जाता है। आज लोग कम इल्मी की वजह से हमारे बुजुर्गों के ऊपर एतराज़ करना शुरू कर देते हैं, जहां मौका मिलता है एतराज़ करना शुरू कर देते हैं। देखते हैं किसी को कब्र के ऊपर सजदा करते हुए, कहते हैं जी ये सुन्नी होते ही जाहिल ने तको हाँ कब्र ते जनाब सजदे कर देने पे। ये जनाब औलिया होते ही गलत हैं जिनकी बारगाह में लोग जाकर शिर्क करते हैं, उनके सजदे करते हैं। गलती उस एक इंसान की और लिबादा सारा वो मलबा जो है वो अहले सुन्नत के ऊपर डाल दिया जाता है, बुरा औलिया को कहना शुरू कर दिया जाता है। मुझे बताएं, अगर कोई शख्स मस्जिद के अंदर नमाज पढ़ने के लिए आता है, मस्जिद से बाहर निकलता है तो उसकी जेब कट गई, मस्जिद के अंदर इबादत करते हुए उसकी जेब कट गई, उसका मोबाइल चोरी हो गया, बाहर निकला जूती चोरी हो गई, अब मस्जिद के बाहर खड़ा होकर क्या वो मस्जिद को गालियाँ देना शुरू कर देगा? क्या वो इमाम को गालियाँ देना शुरू कर देगा? क्या वो इंतज़ामिया को गालियाँ देना शुरू कर देगा? क्या वो अहले मोहल्ला को गालियाँ देना शुरू कर देगा? तो जिस तरह मस्जिद बुरी जगह नहीं है, मस्जिद में जो चोर आया है उसने बुरा अमल किया है, उस अमल को बुरा कहा जाएगा, मस्जिद में आने वालों, मस्जिद में नमाज पढ़ाने वालों, इंतजामिया या मोहल्ले वालों को बुरा नहीं कहा जाएगा। इसी तरह अगर कोई मजारात औलिया पर जाकर जहालत की वजह से कोई अपना माथा टेक रहा है, सजदा कर रहा है या वहां पर चक्कर लगा रहा है, जहालत वाला अगर कोई अमल वो कर रहा है तो फिर उस अमल करने वाले को बुरा कहा जाएगा, ना कि औलिया को बुरा कहा जाएगा। वो अमल करने वाला जाहिल है, औलिया के ऊपर तनकीद ना की जाए, औलिया के लोगों को खिलाफ ना किया जाए, जिसने गलत किया उसी को गलत कहा जाए। नाक के ऊपर मक्खी बैठ जाए तो क्या नाक को काट दोगे, मक्खी को उड़ाओगे या नाक को काटोगे? मक्खी को उड़ाया जाता है, बुराई को दूर किया जाता है, अच्छाई के ऊपर अमल किया जाता है। और जो लोग औलिया का बुग्ज़ अपने सीनों के अंदर रखते हैं या लोगों के अंदर मुंतकिल करते हैं, आकाए आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक बुखारी शरीफ दूसरी जिल्द के अंदर हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी ये रवायत अपनी जहन नशीन कर ले,
अल्लाह की इज्जत की कसम, उसके दिल के अंदर कभी अल्लाह के वली का बुग्ज़ पैदा नहीं हो सकता। मेरे आका इद्वालम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इरशाद फरमाते हैं, हदीसे कुदसी है, हदीसे कुदसी कौन सी होती है, जिसमें फरमान खुदा का होता है, जुबान मुस्तफ़ा की होती है। फरमान खुदा का है, जुबान मुस्तफ़ा की है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नल्लाह क़ाला मन आदली वलिजन फ़कद अज़न्तुहु बिल हर्ब। रब्बे कायनात इरशाद फरमा रहा है, अब सुनिए हदीस कुदसी, मेरे आका इद्वालम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, जिसने मेरे किसी वली से अदावत की, दुश्मनी की, मेरे किसी वली से बुग्ज रखा, फरमान खुदा का है, जुबान मुस्तफ़ा की है। तवज्जो कीजिएगा, फरमाया जिसने मेरे किसी वली से अदावत और बुग्ज रखा, उसकी मुखालफत की, उससे दुश्मनी की, फ़कद अज़न्तुहु बिल हर्ब। फरमाया ये रब्बे कायनात का फरमान है, रब्बे कायनात फरमाता है, जिसने मेरे वली से दुश्मनी की, अल्लाह तबारक व ताला उससे ऐलान जंग करता है, अल्लाह उससे ऐलान जंग करता है। किससे? जिसने वली से दुश्मनी रखी, जिसने औलिया के मज़ारात को मूर्तियों के साथ तशबीह दी, जिसने औलिया के मज़ारात को शिर्क के अड्डे करार दिया, जिसने औलिया के मज़ारात को या औलिया की कुर्बत को जिसने जो है वो कुफर के साथ तशबीह दी, फरमाया कि जिसने मेरे औलिया से दुश्मनी और बुग्ज़ रखा, अल्लाह उससे ऐलान जंग करता है। अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे ही ऐलान जंग का हर जगह पर नहीं कहा, सिर्फ दो मौक़ों पर अल्लाह तबारक व तआला ने ऐलान जंग किया है। एक मौका सूद का आया, तो फरमाया जो सूद खाता है, सूद का काम करता है, अल्लाह तबारक व तआला उससे ऐलान जंग करता है। और दूसरी जगह फरमाया जो अल्लाह के वलियों से बुग्ज़ अदावत और दुश्मनी रखता है, अल्लाह तबारक व तआला उससे भी जो है वो ऐलान जंग करता है। तो अल्लाह तबारक व तआला जिससे ऐलान जंग करे, तो फिर सोच ले कि उसका हशर क्या होगा। फिर इसी हदीस मुबारक के अगले हिस्से के अंदर मेरे आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहा है, हदीस कुदसी है, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, जब मेरा बंदा फ़र्ज़ इबादत के ज़रिए से मेरा कुर्ब इख्तियार करता है, फरमाया अल्लाह के वली की इबादतों में सबसे ज़्यादा पसंदीदा इबादत जो है वो फ़र्ज़ है, वो इबादत जो अल्लाह ने फ़र्ज़ करार दी, यानी नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज, जो फ़र्ज़ इबादतें हैं अल्लाह की बारगाह में सबसे ज़्यादा वो मकबूल होती हैं, वो पसंदीदा होती हैं। फिर आगे अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, फिर अल्लाह तबारक व तआला का वो बंदा नफल अदा करता है, नफल इबादतों के ज़रिए से अल्लाह का कुर्ब हासिल करता है, और इतना अल्लाह का कुर्ब हासिल करता है, इतना कुर्ब हासिल करता है कि अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे से मोहब्बत करना शुरू कर देता है। जब अल्लाह मोहब्बत करना शुरू कर देता है, फिर क्या होता है? रब्बे कायनात इरशाद फरमा रहा है, हदीसे कुदसी है, फरमाने खुदा है, जुबाने मुस्तफ़ा है, रब्बे कायनात फरमाता है, फिर मैं उस अपने उस बंदे के कान बन जाता हूँ जिससे वो सुनता है, फरमाया मैं उसकी आंखें बन जाता हूँ जिससे वो देखता है, मैं उसके हाथ बन जाता हूँ जिनसे वो पकड़ता है, मैं उसके पाँव बन जाता हूँ जिनसे वो चलता है, और फिर वो रब्बे कायनात की बारगाह के अंदर हाथ उठाकर जो भी दुआ मांगता है, रब्बे कायनात आने वाहिद के अंदर उसकी सारी दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा लिया करता है। ये अल्लाह तबारक व ताला ने खुद इरशाद फरमाया है अल्लाह के वली के हवाले से, हदीस कुदसी आपके सामने अर्ज की है। इसलिए अगर कोई अल्लाह के वलियों की अदावत, आखे जी ग्यारहवीं शरीफ नया चक्कर आ गया जी, ए मौलवियाँ ने अपने वास्ते कड़े ने, यह ग्यारहवीं शरीफ जायज़ नहीं है, ये दुआवां जायज़ नहीं, अल्लाह के वलियाँ के मज़ारात पे जाना जायज़ नहीं, जो भी इस तरह की बातें करें, उस शख्स से आप दूरी इख्तियार कर लें, उसके करीब ना जाएं, क्योंकि वो शख्स अल्लाह तबारक व ताला से ऐलान जंग कर रहा है, और ऐसे शख्स की सोहबत, उसकी कुर्बत आपके ऊपर भी उसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला की लानतों का नुज़ूल हो सकता है। अल्लाह तबारक व तआला हमें औलिया किराम की मोहब्बत में जीने की और उनके सीरत तैयबा को अपनाने की तौफीक और रफ़ीक अता फ़रमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।